फिर से क्रैश हो गया गाइस। सो इसका कंक्लूजन क्या निकालें अब? हवा गाइस, चेक आउट द हवा। मैं मतलब पेड़ों को देखो गाइस, चेक आउट द ट्रीज, कैसे कैसे वेव कर रहे हैं, राइट। सो आज इतनी सारी हवा को देख के गाइस मुझे एक बहुत ही ऑसम सा, बहुत ही एपिक सा एक्सपेरिमेंट करने का मूड तो आ गया है। बट उस एक्सपेरिमेंट को करने से पहले मैं बहुत कॉन्शियस हो रहा हूँ कि अगर एक्सपेरिमेंट फेल होता है तो मेरा तो गाइस दिवाला 100% निकल जाएगा, मैं पागल हो जाऊंगा, हो सकता है मैं डिप्रेशन में भी चले जाऊँ। सो बट फिर भी कुछ ना कुछ तो शायद कर ही देंगे आज। Hey guys, welcome back to the channel. So बहुत ज़बरदस्त हवा चल रही है तो मैंने सोचा कि अपने DJI Rise Tello के साथ एक एक्सपेरिमेंट किया जाए। कहने को तो कुल ये 89 ग्राम्स का है, लेकिन अगर इस हवा में चल गया तो बेटा इसके अंदर कुछ सीरियस टेक्नोलॉजी है। सो आज मैं यही एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ। सो फटाफट से इसको बैटरी तो मैंने डाल दी है, स्टार्ट करते हैं, ऑन करते हैं, उड़ाते हैं। एंड अगर ये उड़ गया तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी यार। सो मैं इसे खाली इसी पर्टिकुलर जगह पे उड़ाऊंगा, थोड़ी हल्की हल्की हाइट दूंगा, उससे पता चल जाएगा कि इसके बस में कुछ है कि नहीं। सो चलो फिर स्टार्ट किया जाए। सो गाइस ये आ गया अपना टेलो, इसको गाइस मैंने कर दिया है ऑन, इसकी रेड लाइट आ गई है। सो अभी सब फटाफट से मैं रख देता हूँ यहाँ पे नीचे एंड फिर फ़ोन के साथ इसका वाईफाई कनेक्ट करता हूँ एंड सुबह से उड़ाते हैं। सो गाइस द ऐप इज ऑन एंड द टेलो इज आल्सो ऑन। सो लेट्स जस्ट स्टार्ट द motors 1 and this is 2. Okay, it is holding it. I think it is holding it. हवा तो वैसी है जैसे कि आप बैकग्राउंड में देख रहे हो। So I'll just give it a little bit more altitude. This is way more than enough. And I think it is not. App was got disconnected guys. थोड़ा सा ऊंचा था ये। चलो थोड़ा सा हिल रहा है बस। और हवा बहुत ज़्यादा है इस छोटे बच्चे के लिए। आप देख सकते हो पेड़ कैसे उड़ रहे हैं यार। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। नीचे जा, नीचे जा, नीचे जा। It has crashed. It crashed. वापस एक बार ट्राई करते हैं। Alright guys, this is flight number 2। और हवा पहले से बहुत ज़्यादा हो गई है। ये देखो बर्ड्स भी कैसे उछल रहे हैं। I'm not gonna take chances in this much wind guys. This is just unreal for this little guy. हल्का से उड़ाता हूँ एंड उसके बाद इसे यहीं पे रखेंगे जिससे कि कहीं जा नहीं पाएगा ये। So here we go. नीचे यहाँ रखते हैं। Little bit more altitude. ना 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 ना, इसके बस में हो नहीं रहा, मुझे लगता नहीं इसके बस में। It is trying too hard. Shit man, it crashed yet once. So guys, we're now on to the third flight. जबकि जो फर्स्ट 2 फ्लाइट्स थी वो तो खैर नॉर्मल मोड पे थी एंड अब मैं करने वाला हूँ उसका स्पोर्ट मोड यूज़। सब देखते हैं स्पोर्ट मोड पे कैसा एक्सपीरियंस रहता है। वाईफाई टूट गया सेकंड क्रैश के बाद तो। एंड स्टिल नॉट गिविंग मी द सिग्नल। आई डोंट नो व्हाट इज रॉन्ग। टेलो इज ऑन दो। Finally it's here. So इस बार वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर देते हैं। रिकॉर्डिंग ऑन एंड सेटिंग्स में जाके फास्ट मोड एंड फ्लाइट। So this is the फास्ट मोड। देखते हैं टेलो क्या करता है। टेलो के बस में हो नहीं रही है। आगे आजा। It is flying in this huge amount of wind. Wow, this is just unreal, guys. Fast mode पे it is handling it. Wow. Slow mode पे बजी हुई थी लेकिन fast mode पे it is handling it, guys. Slow mode पे तो उड़ गया था 2 बारी। Little bit inputs. Wow. और आगे लाता हूँ। इतनी हवा में भी अगर आगे आ रहा है तो वीडियो फुटेज इतनी अच्छी नहीं आने वाली क्योंकि वैसे ही फास्ट मोड पे है। बट फास्ट मोड पे ही बच सकता है अगर हवा में आपको बाई चांस उड़ाना पड़े तो। अभी आई एम नॉट टचिंग द कंट्रोल्स एज यू गाइस कैन सी। हो गया, बचा लिया मैंने किसी तरीके। फास्ट मोड पे था इसलिए बच गया, अदरवाइज तो
बाय बाय हो जाता। कमाल है तेरी भी टेलो। सो हवा अभी कम है और बिल्कुल स्टेबल चल रहा है इतनी हवा में। तो वीडियो रिकॉर्डिंग इज ऑन। सो अभी मैं इसको वीडियो रिकॉर्डिंग कंप्लीट करता हूँ एंड थोड़ा नीचे लेते हैं पहले। और अभी मैं इसे स्लो मोड पर डाल रहा हूँ। अबे कहाँ जा रहा है तू? अभी तो स्लो मोड पर डाला भी नहीं, फिर भाग रहा है इधर से उधर। यार डर लग रहा है स्लो मोड पर डालने पे। थोड़ा आगे आ जा। सो गाइस अब बारी है बिल्कुल फाइनल फ्लाइट की एंड ये फाइनल फ्लाइट में यूज़ करने वाला हूँ स्लो मोड पे। जस्ट वांट टू सी द वीडियो क्वालिटी। सो मैं कर रहा हूँ रिकॉर्डिंग ऑन एंड स्लो मोड भी मैंने लगा दिया, जैसा कि शायद आपको स्क्रीन पर दिख जाए, क्योंकि यहाँ पे लाइट बहुत ज़्यादा तो नहीं दिखेगा। एंड हियर वी गो। ओह माय गॉड, फिर क्यों बैठ गया? टेक ऑफ एरर। व्हाई द टेक ऑफ एरर इज देयर? चलो उड़ गया। रिकैलिब्रेशन चाहिए उसको, बट इट इज स्टिल हल्का फुल्का फ्लाई तो कर रहा है। मैं लैंड करा देता हूँ इसे। रिकैलिब्रेशन मांग रहा है। क्यों टेलो तो रिकैलिब्रेशन क्यों मांग रहा है? चल बैठ जा नीचे, कोई बात नहीं। This is the video quality of the slow mode guys. Check out the stability. मतलब दूर से देखो टेलो को, अभी मैंने पिछले लास्ट सीन में आपको दिखाई कितना फुदक रहा था इधर से उधर, बट चेक आउट द वीडियो फुटेज मैन। EIS यार गिम्बल का मुकाबला कर रहे हैं आजकल। सो गाइस बेचारा टेलो 2-3 बार क्रैश हो गया, तो उसको रिकैलिब्रेशन की रिक्वायरमेंट है, पर लास्ट फ्लाइट में हल्का सा उड़ गया है। आपको मैं फुटेज दिखाता हूँ। ये स्लो मोड की फुटेज है। चल गया मुझे तो खैर पता नहीं, मैंने अभी देखी नहीं है। अभी मैं देखूंगा आराम से एडिटिंग के टाइम। एंड ये फास्ट मोड की फुटेज भी है। सो मैं आपको कंक्लूजन फुटेज के बीच में दे दूंगा लिख के, अदरवाइज तो पता नहीं चलेगा ना। सो कंक्लूजन क्या है? आई विल नेवर एवर रिकमेंड दिस गाय टू बी फ्लोन इन द विंड्स, क्योंकि ये बेचारा उड़ जाता है। फास्ट मोड पे इट्स लिटिल बिट बेटर, बट स्लो मोड पे तो सवाल ही नहीं पैदा होता। जैसे उड़ाओगे ना, जैसे टेक ऑफ लिया जैसी, वैसे ही भाग जाएगा ये फुल स्पीड में। तो फिर ढूंढते रह जाना। या फिर कंट्रोल जगह पे करना, जैसे कि भी मैं यहाँ पे कर रहा था। सो ठीक है, फॉर द प्राइस अब क्या कर सकते हैं। सो आई थिंक मैविक मिनी या मैविक एयर तो खैर डेफिनेटली बेटर है। मैविक मिनी का पता नहीं हवा में कैसे कर सकता है वो, बट फॉर द प्राइस आई थिंक इससे तो काफ़ी बेटर होगा। सो एनी केस ये तो था टेलो का हाई विंड्स में एक छोटा सा टेस्ट। सो अब गाइस दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। अब इस टाइप की एक्सपेरिमेंटल वीडियोस हम रहते हैं चैनल पे। मोस्टली इट इज रिलेटेड टू कार्स एंड कार ऑडियो एंड होम ऑडियो। सो अगर आपको कुछ भी अच्छा लगता है चैनल पे, एक बार ना प्लेलिस्ट का सेक्शन एंड वीडियोस का सेक्शन जरूर ओपन करके देखना। सो कुछ भी आपको वहाँ मिलेगा। सो प्लीज डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग एंड शेयर द चैनल व्हेरेवर यू कैन गाइस। सो अब मिलेंगे हम गाइस बहुत ही जल्द किसी और ऑसम से वीडियो में। बाय, टेक केयर, सी या।